आपका दोस्त रिजवान सैफी। मैं आज आपको एक मशीन दिखाता हूँ। ये है ACSR, ये वाली। इसकी मैंने एक वीडियो पहले भी डाली थी, इसे फ्रंट से भी दिखाओ थोड़ा सा। इस ये वायर चलता है, ये इसके अंदर जो सॉलिड वायर होता है ये वाला, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये अपना जैबरा डॉग, और ये अपना CA1 CA2, ये इस टाइप के ACR कनेक्टर होते हैं। ये हमारे यहाँ जैसे 220 में, 11,000 में, 33,000 में, उस टाइप में ये यूज़ होता था पहले भी, और कुछ जगहों पर अभी भी होता है। अब तो खैर अंडरग्राउंड चलने लगा है। बट इस तरह का जो माल स्क्रैप में आता है, ये तब तक एल्युमिनियम वेस्ट है जब तक ये अंदर का स्टील वायर इसका नहीं निकलेगा। तो मैं आज इसी माल को निकाल के मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से काम करती है, तो आप देखिएगा। ये खाली हो गया। ये टेस्टिंग के लिए है, लेंथ कर सकते हैं आप 5 मीटर 7 मीटर, जितनी पर ये पॉसिबल हो, जितना आप समेट सकते हैं। ये हो गया। इसमें सिंगल पीस का कनेक्टर है, ये मल्टी में भी आता है, 5 का, 7 का, 9 का, 12 का, इस तरह का भी आता है। तो ये अपनी ACSR मशीन है। शुक्रिया।